रहीम अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। और मैंने मंगवाया था दराज से ट्राईपॉड जो कि आ चुका है और आज इसकी हम करेंगे ओपनिंग। तो शुरू करते हैं। करें हानिया मान इसको हाथ तक कर लें बेटा। बस बस जाने मत बस। हाँ काटो। ये जी बच्चों को शौक लगा हुआ है कि हमने इसकी ओपनिंग करनी है। अल्लाह खैर करे। काटो इसको। सीधी साइड से पकड़ोगे, पकड़ने की जगह से ऐसे पकड़ो ना। देखो सही तरफ से सही है। बस हाथ का ख्याल करना है। इसको जोर से पकड़ के कट लगाती जाओ आराम आराम। तूने काट ले तो नहानिया थोड़ा सा काट ले फिर चांद काट लेगा। अच्छा ये आराम से। चलो हम काटेगा। शाबाश। कितने तक करना? अच्छा हाथ हटा ले सामने के दूध तक। ये आराम आराम से बेटा, आराम आराम से। अल्लाह खैर करे। ये कौन सी बंदी है? हाँ चला। आज निकल ही ना आए। पता नहीं इन्होंने कितनी ऊपर कवर वगैरह लगाए हुए हैं और इतनी पैकिंग है। ओके हो गया। अब मैं खुले मैं ये ले अब और यूं भी नीचे से भी करना। पकड़ो इसको। अनंजा का भी देखो। अब हनिया आप ओपन करें। हाँ निकाल लेते हैं। ये क्या चीज है? ये क्या चीज है? और ये जी ओपन हो गया है। खोल। हाँ जी खोलें। ये देखें जी, ये देखें जी। और अब इसको हम सेट करके दिखाएंगे। दिखाएं ज़रा हनीमन क्या है। ये जी इसका एक पार्ट है और अब इसको हम सेट करेंगे। और ये वाला जो है ये जो है ऊपर हम जब लगाएंगे तो ये रोशनी करेगा। ये लाइट वाला सिस्टम है इसका। हाँ ये देखें हनीमन दिखा रही है कि ये वाला है। ये रिंग जो है ना ये रोशनी लाइट है और ये सेट होगा। और क्या है हनीमन, ये भी कवर करने के लिए ये समझो लगेगा। वो ऊपर वाले
इसे जी सेट करेंगे हम। एक मिनट, ये ना इधर लगेगा। और अब सेट करते हैं। है ट्राइपॉड की फाइनल लुक। यहाँ पे मोबाइल सेट करने के ये स्टैंड बना हुआ है। और अब इसकी मैं लाइट ऑन करूँगी। और यहाँ से स्टैंड आपको बड़ा छोटा जितना करना है आप कर सकते हैं। ये वाला ऑप्शन है बड़ा छोटे करने का। और ये इजीली क्लोज हो जाता है। और यहाँ से देख के हम इसको इजीली सेट कर सकते हैं। और इसकी प्राइस थी 1300।